लोग तुम्हारा कितना भी अपमान करें, कितना भी मजाक उड़ाएं, बस ये 3 बात याद रखो, कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। नंबर 1, अपमान का जवाब शब्दों से नहीं, सफलता से दो। जो लोग तुम्हें नीचा दिखाते हैं उन्हें अपनी तरक्की से चुप कर दो। याद रखो, कुत्ते भौंकते हैं लेकिन हाथी अपनी चाल नहीं बदलता। नंबर 2, खुद पर काम करते रहो, हर दिन थोड़ा बेहतर बनो। जिस इंसान की मेहनत मजबूत होती है उसका मजाक ज्यादा दिन नहीं चलता। नंबर 3, अपना आत्मसम्मान कभी मत खोना। दुनिया कुछ भी कहे, अगर तुम्हें खुद पर विश्वास है तो तुम्हें